ऐसी रोड्स, ऐसा मौसम और इस तरह के टर्न्स, मतलब मत जानी लाइफ। सो बेसिकली दिस इज द बाईपास ऑफ थिम्फू। सो ये रहा थिम्फू शहर। जैसा कि मैं कह रहा था, देखिए सारी की सारी बिल्डिंग्स का जो डिज़ाइन है वो ऑलमोस्ट सिमिलर, बहुत मिलता जुलता है एक दूसरी बिल्डिंग से। ट्रैफिक अभी आप देख रहे हैं, ये भूटान का मैक्सिमम ट्रैफिक है। और जितने दिन से हम राइड कर रहे हैं, हमने भी कहीं पर इतना ट्रैफिक नहीं देखा है। ऑलमोस्ट हमको सब एम्प्टी रोड्स मिली हैं। और जब आप बाहर निकलते हैं तो आई थिंक एक शिफ्ट जो आता है आपकी थिंकिंग में, आपके ऑरा में, आपकी पर्सनालिटी में, और एक एक रियलाइंड आप वापस हो जाते हैं जब आप नेचर के क्लोज आते हैं। हर कोई एक्सप्लेन नहीं कर पाता इस बात को, लेकिन यू कैन फील इट कि देर इज़ अ शिफ्ट इन योर कोर, इन योर बींग। इसलिए आना चाहिए, रेगुलर टूरिंग करनी चाहिए, रेगुलर ट्रैवल करना चाहिए। तब तक रास्ता सामने का क्लियर ना हो, डबल ओवरटेक कभी ना करें। और जब टर्न है, जब आप देख नहीं सकते कि सामने से कौन सी गाड़ी आ रही, तो बिल्कुल जल्दबाजी में ओवरटेक ना करें, टर्न पे तो बिल्कुल नहीं। जब तक आपको सामने से बिल्कुल क्लियर नहीं दिखता, गाड़ी के पीछे पेशेंस से चलते रहें। आपके राइडर फ्रेंड्स भले ही आगे निकल गए, लेट देम गो, आप उनको कैचअप कर लेंगे, लेकिन गड़बड़ ना करें। अब देखिए, जैसे सामने से एक गाड़ी फिर से आ रही है, हम ओवरटेक नहीं कर सकते। ट्विस्ट एंड टर्न्स की वजह से आपको क्विकली गाड़ी टर्न हो रही, तो आपको क्लैरिटी, विजन आपका क्लियर नहीं होता। देखिए, जहाँ मुझे लगा था कि अब, ये देखिए बिल्कुल क्लियर है, ओवरटेक आप आराम से कर सकते हैं। पुना का सीधा थिम्फू सीधा, साइन बोर्ड कहता हुआ, और हम नदी किनारे से बहते हुए जा रहे हैं। Before entering Thimphu, there is a gate. We will stop at the gate and wait for the van to catch up, okay? And then we'll proceed because the bypass goes through Thimphu, but it's a little confusing, you know, and Google sometimes misses it. So I will follow the van. We will slow down. We let the van go. We have to go via Semtoka and then climb up. There's a good chance that we miss it. So when we are in Thimphu, there will be traffic, okay? City traffic. So we try and stick together. Quickly, one behind the other. The road is broad. The rule in Thimphu is bikes stick to the left lane. We do not ride in the right lane. We ride in the left lane. Okay? The cars will be going in the right lane. So it's like a 2-3 lane highway, much bigger than what we're seeing now. Once we reach Punaka, we will check into our hotels. Like always, I will give you all the room key. Luggage will come to the... We are going to pre-order lunch. The lunch is at River Valley. You'll see the reason why we're going to have lunch at River Valley. The view from the hotel overlooking the Punaka River is very beautiful. So we have a quick lunch and then we leave for Punaka Zong. We need to be ready and get on our bikes by 2:30 latest, because the sun goes down here by 5 o'clock, which means it's pitch dark at 5:15, right? So we leave by 2:30. It's a half an hour ride to the zone. So we get there by 3. We have a good 2 hours to spend there. This is a Punaka zone called. It's a Punaka fortress. So fortress usually built before as a defense to the enemy, internal or external. And it was built in 1637 by our unifier, Shabdrung Ngawang Namgyel. And this is also our old capital. And all our monarchy, king has been crowned over here before. And it was built in between two rivers called Pochu and Mochu, which means male river and female river. And then we can come back. We can have a chai nearby, then ride back. The ride from the hotel to the zong is about 20 minutes. Yeah. Tops. It's nice ride. I'm suggesting ride because it's pretty rather than sitting in the van. It's 20 minutes, right?
So yeah, then we come back and we can chill in the hotel. Those who want to go to the temple can go on the way back to the temple. There's a phallus temple that is a sacred temple, and it's worshipped and whatever. It's pretty well known. So if you want to pay a visit, you can pay a visit there and come back to the hotel, and then we chill out, have our drinks and dinner, and call it night. Yeah. Thank you, gentlemen. Bye. एवरीवन वेलकम टू द मोटरसाइकिल जर्नल. और यहाँ पर हम लोग बिल्कुल रेडी हैं. हियर इज़ आवर कैप्टन जॉन फ्रांसिस एंड रेस्ट ऑफ द राइडर्स. ब्रीफिंग हो चुकी है पूरी. अब हम निकलेंगे और एंजॉय करेंगे राइड. सो हम निकल चुके अपने होटल से. यहाँ से 1 से 6 किलोमीटर, लेकिन जैसे कि दोनों ने कहा, अभी 1 से 1.5 घंटे में हम ब्रेक लेंगे. वहाँ पर सुपर व्यू है. आज मौसम भी खुला है, नीला आसमान. तो Hopefully, 90% हमको हिमालयन रेंज दिखाई देगी. कैमरे पे कितनी रिकॉर्ड होगी इसकी गारंटी नहीं है, लेकिन नज़रों के सामने तो हिमालय दिख ही जाएगा हमें. यहाँ पर मिस्टर जगदीश जी की बाइक में एयर प्रेशर कम है, उसकी वजह से हमें होटल से निकलते ही क्विक एक ब्रेक लेना पड़ा. वैसे इन्फ्लेट होते ही हम यहाँ से निकल जाएंगे. जब तक आप वादियों का नज़ारा लें, सनशाइन का नज़ारा लें. और इसी के साथ हम एंटर कर चुके हैं थिम्फू शहर में. और ये मेरी हाइलक्स, लाल का इसने ग्रीन कलर कर दिया. मेरा जीबू यहाँ पर खड़ी है. सेफ्टी वैन, जो लगेज वैन है, वहाँ से उतर के एक बंदा कुछ काम के लेके गया, पता नहीं कहाँ गया, बट विल बी बैक सून. मीनवाइल यार, मुझे एक चीज़ बड़ी अच्छी लगी यहाँ पर भूटान में. आप जितनी भी बिल्डिंग्स देखोगे ना, तो उसका आर्किटेक्चर जो है, जिसका डिज़ाइन जो है, वो बहुत ही ट्रेडिशनल है और एक जैसा फॉलो करते हैं. वो कोई भी बिल्डर हो, बिल्डिंग्स काफ़ी सिमिलर दिखाई देती है. तो भूटान का ट्रेडिशन, उनका आर्ट कल्चर सब दिखाई देता है उनके आर्किटेक्चर में, विच इज़ यूनिक एंड ब्यूटिफुल. भाई साहब गए थे वैन से निकल कर, ये क्या लेके आए हैं? पाइप जैसा कुछ दिख रहा है, टायर इन्फ्लेटर और ट्यूब. यस, आई थिंक यस. यहाँ पर बुद्धा का गोल्डन स्टैचू वहाँ पर दिखाई दे रहा है. कैमरे में आई डोंट थिंक कि कैमरे में कैप्चर हो रहा होगा, लेकिन यहाँ से दिखाई दे रहा है. कैमरे में छोटू सा ऐसे दिखाई देगा. ब्यूटीफुल गोल्डन स्टैचू ऑफ बुद्धा. यहाँ पर राउंड अबाउट से हमें राइट लेना आई थिंक. आई थिंक अभी टाइम हो रहा है 10:19. आई एम होपिंग कि हम लोग अपने कॉफ़ी स्टॉप पर विद इन 10-15 मिनट्स में पहुँच जाएंगे. अब वहाँ पर एक्लेयर अवेलेबल है कि एक्लेयर मीन्स वो चॉकलेट एक्लेयर की बात नहीं कर रहा हूँ. एक्लेयर यहाँ पर वो जो मैंने पिछले एपिसोड, अगर आपने कल का एपिसोड देखा होगा टाइगर्स नेस्ट का, तो आपको पता होगा कि एक्लेयर किसे कहते हैं. तो देखते हैं वहाँ कॉफ़ी शॉप में एक्लेयर होगी कि मफिन होगा कि क्रोइसन होगा. आई डोंट नो, आई जस्ट नो दैट आई एम गोना हैव अ कॉफ़ी एंड समथिंग वार्म एंड स्वीट विद इट. यार जो माउंटेन्स पे जो ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं ना, इस पे जो बाइक चलाने का जो मज़ा है, इट्स ला ला ला, मज़ा आ जाता है ज़िंदगी का. मुझे ऐसा लगता है कि लाइफ तो मैं ही जी रहा हूँ. लेफ्ट साइड पर आपको पूरा हिमालयन बेल्ट दिखाई दे रहा है, कवर्ड विथ स्नो, पूरा बर्फ से ढका हुआ. वाह, मजा आ गया यार. कुछ इंडियन राइडर्स मिले थे, उनसे मुलाकात करके मजा आ गया. दे वर रियली रियली हैप्पी टू सी मी राइडिंग. एक लेडी, शी वॉज वेरी सरप्राइज, बोले अनिल आप राइड भी करते हो. मुझे पहली बार पता चला, तो मैंने उनको कहा कि येस आई डू राइड, आई लव राइडिंग. और साथ ही में मैंने उनका अपना इंस्टाग्राम हैंडल भी दे दिया, जो स्पेसिफिकली डेडिकेटेड टू मोटरसाइकिलिंग है, और इसका नाम है द मोटरसाइकिल जर्नल. वाह, रास्ते में स्नो है भाई.
भाई मुंबई के लोगों के लिए बर्फ देखना मतलब हम तो पगला जाते भैया, मजाक नहीं कर रहा हूँ। यहाँ भी बर्फ है, आराम से चलने के लिए कह रहे हैं जॉन, स्पेशली कॉर्नर्स में यू नीड टू बी वेरी केयरफुल बिकॉज बिल्कुल स्लिपरी हो सकता है ये। एकदम आराम से चलें, हौले हौले। यार माउंटेन्स में बाइक चलाते चलाते एक तरह की कामनेस आ जाती है यार, मतलब माइंड बिल्कुल शट डाउन हो जाता है। शट डाउन इन द सेंस कि बाकी आपके टेंशन से, अदरवाइज यू हैव टू बी वेरी अलर्ट और सारा ध्यान आपका मोटरसाइकिल पे ही होता है क्योंकि यू नेवर नो नेक्स्ट टर्न में क्या है, तो यू हैव टू बी वेरी अटेंटिव, बी वेरी फोकस्ड। एक एक कॉर्नर इम्पॉर्टेंट है और इसी पे जब फोकस आता है तो लाइफ की जो बाकी टेंशन होती ना वो निकल जाती है कंप्लीट, उसका आपको ध्यान भी नहीं आता। तो एक तरह का बहुत ही मेडिटेटिव एक्सपीरियंस होता है बिकॉज यू जस्ट फोकसिंग ऑन रोड एंड जस्ट राइडिंग, दैट्स इट। और आपको कुछ इस तरह के एनवायरनमेंट मिले जहाँ पर रोड अच्छी हो और ग्रीनरी हो और वेदर अच्छा हो, हल्की सी ठंड, इन दिस केस आज कुछ ज़्यादा ही ठंड है, बट ओवरऑल अ ग्रेट एक्सपीरियंस। बस होटल के काफ़ी करीब ही है, दोचूला पास से हम निकले थे, आधा घंटा ऑलरेडी हो चुका, बस एक घंटा और है राइडिंग का और बहुत ही आराम से चल रहे हैं, एक घंटा लेके चल रहे हैं एंड होपफुली उससे पहले ही पहुंच जाएंगे क्योंकि ट्रैफिक बिल्कुल भी नहीं है, जल्दी पहुंचेंगे। आज आई थिंक ये पिछले 5 दिनों में ये पहला चेक इन सबसे जल्दी होगा, अराउंड 12:30-1 PM के आसपास। एंड देन कुछ और प्लान है, जैसे हमने टाइगर्स नेस्ट का प्लान किया था वो ऑप्शनल था, सभी राइडर्स ने क्लाइम नहीं किया, वो हाइक पे नहीं गए, और आज जल्दी चेक इन करेंगे तो देर इज़ डेफिनेटली सम अदर प्लान, तो वहाँ जाएंगे और आज होपफुली थोड़ा सा जल्दी रेस्ट कर लेंगे, जल्दी सो जाएंगे ताकि जो नींद इतने दिनों से नहीं हुई है। टाइगर्स नेस्ट करने के एक दिन पहले भी मुझे रात को 3 बजे नींद आई, ये शूटिंग के टाइम पे भी ऐसा ही होता है, जब आपको पता होता है कि कल जाना है कल शूट है तो उस दिन नींद, स्पेशली पहले दिन तो नींद नहीं आती है प्रॉपर टाइम पे। वाह लुक एट द रोड, लुक एट द रोड। और क्या चाहिए आपको जीवन में, अच्छा स्वास्थ्य, एक मोटरसाइकिल, थोड़े से ज़्यादा से बहुत सारे पैसे और पीस ऑफ माइंड, गुड रिलेशनशिप और जिंदगी में थोड़े बहुत शौक, घर परिवार, और क्या ही चाहिए आपको। लाइफ इज गुड। अभी जैसे जैसे हम नीचे आ रहे हैं वैसे वैसे थोड़ा सा वेदर वार्म हो रहा है, लेकिन ठंड में पहाड़ों में एक चीज बहुत वियर्ड होती है, वो ये कि जैसी धूप दिखाई देती है, धूप फील होती है तो वार्म लगता है, जैसी छांव आती है तो ठंड लगती है, और इसी के बीच राइडर्स जूझते रहते हैं, ठंड गर्मी, ठंड गर्मी, ठंड गर्मी। पर ये रोड देखो यार, ओहो हो मक्खन, ये ऐसे दिन भर भी चलती रहेगी ना तो हम चलते रहेंगे क्योंकि बड़ा मज़ा आता है इसमें। सी अभी धूप थी, थोड़ा वार्म लगा, छांव आई, ठंड है ये। मगर जहाँ पुनाखा में हम रुके हैं वहाँ पर थोड़ा सा एज़ कम्पेयर टू पारो थोड़ी सी ठंड कम होगी। हालांकि पूरा भूटान राइडिंग के लिए बहुत खूबसूरत है, लेकिन अभी तक 5वें दिन तक अगर मैं कहूँ तो मुझे पारो से पुनाखा तक की जो रोड है वो मुझे राइड करने में बहुत मज़ा आ रहा है, बिकॉज ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं, रोड अच्छी है और ग्रीन एंड आसमान खुला हुआ है तो आज ज़्यादा मज़ा आ रहा है। बट अगर मैं रोड की बात करूँ स्पेशली तो ये जो रूट है पारो टू पुनाखा इज़ ब्यूटिफुल, तो राइड करने पे मज़ा आ गया यहाँ तो। राइडिंग कम्युनिटी में एक बात बहुत सर्कुलेट होती है और ऐसा कहा जाता है कि दो टाइम पे
आपका फोकस जाता है और एक्सीडेंट होने के चांसेस होते हैं, एक उस वक्त जब आप घर से निकल रहे होते हैं और दूसरा उस वक्त जब आप डेस्टिनेशन पर पहुंच रहे होते हैं। पहले में घर से निकलने की एक्साइटमेंट होती है और दूसरे में पहुंचने की, तो वहाँ आपका कहीं ना कहीं फोकस जाता है। फॉर अ सेकेंड आई वॉज थिंकिंग अबाउट कि बस अभी पहुँचने वाले हैं और मुझे ये बात याद आ गई। तो ऐसे वक्त पे बिल्कुल ध्यान रखें, जब भी आप कहीं पहुँचने वाले हों या फिर जस्ट निकले हों राइड के लिए, तो ऐसे वक्त पे स्टे हाइपर फोकस्ड। यहाँ पर भी एक अकेली मॉनेस्ट्री पहाड़ पर बहुत ही खूबसूरत लगती है। पता नहीं, देयर इज समथिंग वेरी अट्रैक्टिव, वेरी फैसिनेटिंग, वेरी स्पिरिचुअल, वेरी जितने वर्ड में वेरी वेरी करके यूज़ कर लो वो कम है। अगर मैं इसको एनर्जी पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ तो यू फील वेरी अट्रैक्टेड टूवर्ड्स सच प्लेसेस, जहाँ माउंटेन टॉप पे कोई एक मंदिर है, मॉनेस्ट्री है। आई थिंक और 10 से 15 मिनट और हम अपने होटल पहुँच जाएंगे। एक चीज़ और मुझे बहुत ही अजीब लगती है और एट द सेम टाइम मे भी शायद मेरा ऑब्जर्वेशन है, बिकॉज जब भी राइडर्स राइडर्स से मिलते हैं और पूछते हैं कि कौन कौन सी गाड़ी चला रहा है, तो एवरीबडी इज़ कंसर्न अबाउट कि किसके पास कौन सी बाइक है, किस में क्या फंक्शंस है, फीचर्स है। दैट्स फाइन, दैट्स एब्सोल्युटली फाइन, बिकॉज हम सब टाइम के समय के हिसाब से ग्रो करते हैं एंड इट्स ओके टू ग्रो एंड इट्स ओके टू बाय फैंसी थिंग्स, इट्स ओके टू गो फॉर थिंग्स जो समय के हिसाब से अपग्रेड होती जा रही हैं। और अच्छा लगता है, किसको टेक्निकल टेक सेवी कौन नहीं है आज की डेट में, सबको लगता है बिल्कुल अपग्रेडेड टेक्निकल स्टफ कुछ नया आया है तो उसको खरीदा जाए, किया जाए। लेकिन मुझे बहुत कम, मुझे एक्चुअली याद नहीं है कोई ऐसा राइडर मुझे जो मिला हो जिसने पूछा हो कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा है ट्रैवलिंग का, राइडिंग का, तो वो एक चीज़ लगती है। बाकी तो ठीक है, जैसा कि मैंने साउथ अफ्रीका में BMW 850 चलाई और यहाँ पर 411, बोथ रेंटल्स। बट जैसा कि मैंने कहा कि 100-200 किलोमीटर्स के बाद बाइक कौन सी है वो मैटर इतना नहीं करता जितना कि आप इंजॉय कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, बिकॉज 100 किलोमीटर्स थोड़े समय के बाद या एक दिन के बाद, 2 दिन के बाद आपको पता है कि जो आपके पास है वो है। अब आपकी फीलिंग मैटर करती है कि आप कैसा फील कर रहे हैं उस एक्सपीरियंस के साथ। ओके, बहुत हो गया, चलो चलते हैं। आई थिंक दिस इज आर होटल, यस, रिवर वैली वाला, आई थिंक, आई एम नॉट श्योर, क्योंकि सारे होटल्स के आर्किटेक्चर जो है, जो बिल्डिंग का जो लुक है वो ऑलमोस्ट सिमिलर सिमिलर सा लगता है। से दिखेगा नहीं, जस्ट अभी दिखा, ये देखिए बिल्कुल ग्रीन नदी, आहा हा, क्या मैं कहूँ, अब दिखाई दे रही नदी एकदम हरा, एकदम हरा, क्लीन वाटर, पेड़ का कलर और नदी का कलर सेम टू सेम, वाह। अब एकदम करीब से इस नदी को देखेंगे जो ऊपर ऊपर से अभी तक देख रहे थे। आई थिंक वी हैव टू वेट फॉर दैट व्हीकल टू पास। जाओ सर, तब तक हम नदी का नजारा ले लेंगे। ओके, वेरी गुड, वाह, क्या बात, मजा आ गया। आहा आहा, लवली, वुहू, यहाँ पर जॉन मुझे इशारा कर रहे हैं कॉर्नर मार्किंग के लिए। लीडर के बाद जो भी नेक्स्ट राइडर होता है, अगर टर्न लिया जा रहा है तो नेक्स्ट राइडर को वहाँ खड़े होकर सिग्नल देना है, बाकी राइडर्स जब तक पूरे राइडर्स निकल ना जाए,
तब तक सेकंड राइडर को खड़े रहना है। जैसे ही स्वीप यानी कि लास्ट राइडर आएंगे उसके बाद मुझे इजाज़त होगी यहाँ से आगे बढ़ने की। तब तक मुझे हाथ देते जाना है। अरे भैया बाकी लोग कहाँ भाई? आ जाओ भाई, किधर रहेगा भैया? ये राइडर्स कहाँ रहेगा? हेलो कहाँ भैया, सब छोड़ के चले गए क्या मुझे? नॉट पॉसिबल, क्योंकि स्वीप तो मुझे दिखाई नहीं दिए। वहाँ पर एक राइडर ऑलरेडी है कॉर्नर मार्किंग पे, तो जब तक स्वीप नहीं दिखाई देगा तब तक उन्हें भी खड़े रहना है और मुझे भी यहाँ खड़े रहना है। मेरा क्या, जब यहाँ खड़े हो ही गए हैं तो आइए हरी हरी नदी का नज़ारा लेते हैं। दे कमिंग। वहाँ पर एक राइडर दिखाई दे रहे हैं, फादर एंड डॉटर, और हमारी वैन भी दिखाई दे गई। आई कैन सी ऑल द राइडर्स, वे गुड टू गो, गुड टू गो। गुट्टू कौन है भाई? गुट्टू, अरे वो गुट्टू, चलो गुट्टू। ये रहा हमारे होटल की चढ़ाई। होटल वेलकम टू रिवर वैली, लेडीज एंड जेंटलमैन, वी हैव अराइव्ड, लुक एट द रिवर एंड द रिवर वैली होटल। लवली, पार्किंग कहाँ करें? यस, दिस इज द प्लेस। लवली, पहुंच गया भैया।